अस्सलामु अलैकुम बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हमारा आज का मौजूए कलाम है हवाओं और फिजाओं में उड़ने वाले परिंदे। अल्लाह ताला ने इस जमीन पर लाखों मखलूक़ात पैदा की हैं। हर जिन्स की मखलूक की हजारों किस्में बनाई हैं और हर किस्म के आगे बहुत सारी किस्में बनाई हैं जो रंग बनावट और शक्ल शबाहत से एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। जिस मखलूक को अल्लाह ताला ने पर और उड़ने की सलाहियत अता की, इन्हें हम परिंदे कहते हैं, जिसमें हमारे लिए बहुत सारी निशानियां और भूख मिटाने के लिए हमारी खुराक भी है। परिंदों की हर किस्म दूसरे से मुख्तलिफ है, लेकिन कुछ चीजें सब में कदरे मुश्तरक हैं। हम ऐसी खूबियों के बारे में जिक्र करेंगे। अल्लाह ताला ने नन्हे मुन्ने और कद आवर परिंदों को उड़ने की सलाहियत अता की है। इन परिंदों को उड़ता हुआ देखकर इंसान के दिल में फिदा में उड़ने की हसरत पैदा हुई। इंसान ने फिदा में बुलंद होने की जुस्तजू शुरू की और इस पर ओजे कमाल हासिल किया। परिंदों में बहुत सारे उड़ने के साथ समंदरों और दरियाओं में तैरने की भी सलाहियत रखते हैं, तो कई भारी भरकम और बड़े पर रखने के बावजूद भी नहीं उड़ पाते। अक्सर परिंदे उड़ते हुए आसमान की बुलंदियों में गुम हो जाते हैं, तो कई हजारों मील का सफर करके एक मुल्क से दूसरे मुल्क पहुंच जाते हैं। अगर हम परिंदों की खूबसूरती को देखें तो ये भी काबिले दीद है। परिंदे इतने दीदा जेब और जाजिबे नजर होते हैं कि इनकी खूबसूरती हमारा दिल मोह लेती है और इनकी खुशनुमाई इंसान पर सहर तारी कर देती है। अल्लाह ताला ने परिंदों में मुख्तलिफ रंगों का जो इम्तिजाज बनाया है वो कमाल का है, जिसे देखकर इंसान अल्लाह की तख्लीक पर सुभान अल्लाह और माशा अल्लाह कहने पर मजबूर हो जाता है। परिंदों की आवाजें हम पर मुख्तलिफ असरात मुरत्तब करती हैं। ये आवाजें इतनी प्यारी होती हैं कि इंसान इनमें खो जाता है। इन आवाजों को सुनकर हमारे अंदर अनगिनत एहसासात पैदा होते हैं। कोयल की आवाज अपनी खूबसूरती में बेमिसाल है, तो बुलबुल की सुरीली आवाज को बार बार सुनने को दिल चाहता है। और कुछ आवाजें हम अक्सर सुनते हैं और उनसे मानूस हो जाते हैं। जहाँ बहुत सारे परिंदे इकट्ठे हों और उनकी आवाजों का आपस में मिलाप हो, ये मंजर बड़ा नाकाबिले बयान है। परिंदे अपनी खूबसूरत आवाज से अल्लाह की तस्बीह और हम्दो सना बयान करते हैं। परिंदों की शक्ल और बनावट से हम पर कई राज खुलते हैं। परिंदों में कई लंबी दुम वाले हैं कि उनकी दुम उनके बाकी जिस्म से कई गुना बड़ी है, तो कुछ बिल्कुल छोटी दुम के मालिक हैं। कई अपनी लंबी दुम को मोर की तरह तान लेते हैं, जिसे इंसान दम बखुद होकर ताज्जुब खेज नजरों से देखता है। कई परिंदे बिल्कुल मामूली और छोटी चोंच के मालिक हैं, तो कई बहुत लंबी और तेज चोंच लिए फिरते हैं। कुछ परिंदे अपनी चोंच के जरिए से दरख्तों में सोराख भी कर देते हैं। बहुत से परिंदे अपनी चोंच के जरिए जमीन को खोद कर अपना रिज़्क तलाश करते हैं। अक्सर परिंदों के पंजे सख्त आसाब के मालिक होते हैं, जिसके जरिए ये अपनी खुराक पकड़ते हैं और इन्हीं पंजों से वो दूसरों पर हमला आवर होते हैं। परिंदे अपने रहने के लिए मुख्तलिफ नशेमन बनाते हैं। अक्सर तिनका तिनका इकट्ठा करके घोंसला बनाते हैं। इसके लिए वो बड़ी सख्त मेहनत करते हैं। घोंसले में अंडे देते हैं और इसी में वो अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। कुछ परिंदे अपना नशेमन पहाड़ों की बुलंदों वाला चोटियों को बनाते हैं, तो कुछ परिंदे जंगलों में रहना पसंद करते हैं। ये जंगल की जीनत है और इन्हीं से ही जंगल की खूबसूरती है। परिंदे मुख्तलिफ चीजों को अपनी खुराक बनाते हैं। कोई दाना दुनका चुगते हैं, कुछ की खुराक गोश्त है, कुछ मछली का शिकार करके इसे अपनी खुराक बनाते हैं। परिंदे हमें अपने रब पर तवक्कुल और भरोसा करना सिखाते हैं। ये अल्लाह पर तवक्कुल करते हुए सुबह भूखे पेट निकलते हैं, शाम जब लौटते हैं तो इनके पेट भरे होते हैं। ये अपने लिए जखीरा अंदोजी भी नहीं करते। परिंदे हमारी तरह रिज़्क के लिए हलकान भी नहीं हुए रहते। परिंदे हमें अपने रब की पहचान करवाते हैं। ये उसकी तस्बीह बयान करते हैं, उस पर तवक्कुल करते हैं और ये इसी में खुश होते हैं।